तो भाई साहब ये आज क्या ये मेरा इंजन वाइब्रेशन सॉल्व होगा या नहीं होगा। लो भाई साहब, आप लोग जो भी हंटर यूज़र हो और आप बाहर से आफ्टर मार्केट सम कार्ड डाल रहे हैं ना, उसके लिए ये वीडियो, ये क्लिप। तो गाइस फाइनली एक गाड़ी देख रहे हैं हम ऑल्टो, पर ले या ना ले कंफ्यूज में है हम। हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू दिस चैनल अ न्यू ब्लॉग गाइज। तो आज का ब्लॉग शायद सीधा मोटर ब्लॉग से शुरू हो रहा है। सॉरी गाइज, थोड़ा टाइम नहीं मिला आज शुरू करने के लिए, क्योंकि आज मैं लेट उठा ना, ऑलमोस्ट 10 o'clock हो गया क्योंकि मेरे को थोड़ा 10 बजे को निकालना था आज, तो सो गया मैं, तो इसीलिए जल्दी रेडी होके निकल गए हम। तो मेरा आज थोड़ा बहुत काम है गाइस, आपको बोल देता हूँ क्या क्या काम है करके ना। ये बाइक में थोड़ा मेरा जो साउंड आ रहा था ना, ये वाला, तो उसको भी थोड़ा आज चेक करना है, उसको भी बनाना है। और दूसरा काम रहा हेलमेट का वाइजर दूसरा वाला डालना है। और तीसरा काम रहा अभी जहाँ मैं जा रहा हूँ साकर नगर में थोड़ा काम है, आपको उधर ही जाके बताता हूँ, ठीक है। ये भाई लोग रास्ते में क्यों चल रहे हैं, रास्ते के बीच में, ये तो मेरा ही रोड है, तुम लोग कुछ भी किधर से भी जाओ देखो व्हीलिया चल रहा है इधर। ये जगह पे पूरा कब से ये पूरा ये कट कर रहा है सभी, पता नहीं यहाँ पे कोई रोड होगा या तो फ्लाईओवर होगा। और दोस्तों कैसे आप लोग, कमेंट में बताना, आप लोग कमेंट भी करना गाइस। वीडियो को मेन आप लोग लाइक कर देना दोस्तों। आप लोग वीडियो बहुत लोग देखते हो पर वीडियो में लाइक नहीं करते हो, लाइक कर दो गाइस, सब्सक्राइब भी कर देना और कमेंट भी कर देना, ठीक है। कुछ भी कर दो, कमेंट चलेगा पर कमेंट कर देना, ठीक है आज थोड़ा जल्दबाजी में निकला हूँ ना, तो मेरे को ऐसा लग रहा है कि मैं कुछ भूल गया हूँ मैं क्या भूला हूँ, कुछ भी नहीं ना। फ़ोन भी लाया, वॉलेट भी लाया, बाकी कुछ भी नहीं। ऐसा लग रहा है कि जब जल्दबाजी में निकलता हूँ ना मैं, ऐसा ही होता है। क्या आप लोगों के साथ भी ऐसा होता है क्या? जब जल्दबाजी आप निकलते हो तो ऐसा फील होता है क्या? मुझे ऐसा फील हो रहा है जब भी मैं जल्दबाजी में निकलता हूँ ना, ऐसा फील होता है। तो भाई साहब देखो, बेंगलोर का ट्रैफिक में पूरा ब्लॉग बन जाएगा इतना ट्रैफिक है ना। और क्या बोलने वाला था मैं, हाँ ये गर्मी तो बहुत कम हो गया है, बहुत अभी मज़ेदार वेदर है बेंगलोर में। तो ये गूगल महाराज का कारनामा अंदर ही अंदर घुसा रहा है, घुमा रहा है। चलते हैं, अभी देखना ही तो पड़ेगा ना, मैप इधर से कभी इधर से दिखा रहा है। और गाइस ये गोप्रो ना बहुत ज़्यादा हैंग मार रहा है, समझ नहीं आ रहा है कब ख़राब हो जाएगा। मुझे ऐसा फीलिंग्स आ रहा है जल्दी ख़राब हो जाएगा। ये ख़राब हो गया ना फिर मोटर ब्लॉग तो बंद हो जाएगा रे यहाँ से दिखा रहा है, आगे से दिखा रहा है भाई। तो ये क्या बोल रहा था मैं, हाँ मोटर ब्लॉग बंद हो जाएगा ये भाई अभी साथ छोड़ना नहीं भाई, तुमको बहुत सारा चीज़ देखना है गोप्रो, ठीक है। बहुत जगह जाना है, बहुत जगह। लो भाई, जहाँ आना था मुझे आ गया और पहुँच भी गया हूँ। चलो इससे मिलना था, आजा भाई इससे आज बड़ा यूट्यूबर से मिलना था आजा बस तुम, हाँ म त कहाँ आज ढिलो उठी पठाएछु नि त। देखो भाई, मेरे को किडनैप कर दिया क्या इसने, मेरे को तो पूरा गली में लेके आया भाई तूने, मेरे किडनैप तो नहीं किया ना एक महीने भित्र में से और नहीं किडनैप नहीं किया भाई, दोस्त को मिलने आया भाई, दोस्त ने तो पूरा गलिया में घुसा के लेके गया मेरे को। तो गाइस अभी हम लोग, मैं इसके पास आ गया था, तो मैं आप बोला था ये मैं इधर जाऊँ साकर नगर इसको मैं ले आया था। इसका नाम है संजय, बड़ा यूट्यूबर है भाई, बड़ा यूट्यूबर भाई। कुछ बोल दे, मेरे भी व्यूज देते सबसे भन्दा ज्यादा चाहिँ के हो भन्दाखेरि तपाईँहरूले चाहिँ भिडियो खालि नहेर्ने कि त्यो भ्युज खालि जरुरत छ कि लाइक गरिदिनुहोस्, तपाईँले सेयर चाहिँ एकदमै गरिदिनुहोस्। किन तपाईँले सेयर गरिदिनु भयो भने चाहिँ एकअर्कामा देख्छ, अझै बढ्छ होइन। त्यो चाहिँ तपाईँले गरिदिनुहोस् होला, त्यति नै हो कि मेरो भन्ने कुरा छ। तपाईँले चाहिँ लाइक चाहिँ एकदमै गरिदिनुहोस्। अन्त सब्सक्राइब चाहिँ हम मार्ने कस्तो
टी सर्ट चाहिँ तपाईँले बजार पर्ने हो किनभने आजको दिनमा चाहिँ अब के भन्दा मौसम भेटेको छैन मौसम भेटेपछि चाहिँ अब तपाईँहरूले चाहिँ यसो सोचेर होइन आज चाहिँ अब 4K 5K त्यस्तो भ्युजहरू होस् होइन अब यसको पनि विचार मिहिनेत गरेको कुरा चाहिँ पुगोस् सपनाहरू चाहिँ अब छ यसको धेरै सपनाहरू छ होइन हुन त मसँग सेयर त गरेको छैन तर आज भेटेको तर कुरा चाहिँ गरिदिनुहोस् न तो भाई साहब आज के लिए इतना ही बस थैंक यू सो मच भाई पसीना हो गया फैन ऑन कर ले एकदमै जरुरी छ मेहनत इतना कर रहे हैं ना आप लोग सब्सक्राइब कर दो और इसका भी चैनल है जैक संजय गुरु जोन्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा आप उसको भी जाके सब्सक्राइब कर देना ठीक है उसका भी कॉमेडी शॉर्ट्स बनाता है तो लाइक फॉलो सब्सक्राइब कर देना ठीक है और कुछ बोलना है भाई मेरे ऑडियंस को तो वही लाइक कमेंट सब्सक्राइब तो भाई साहब अभी दोस्त को मिल गए मज़े करके भी निकल चुके हैं ल गए हुन्छ त ल और हाँ दोस्तों बेंगलोर तो सुंदर है ना पर ये ग्रीनरी है ना इसीलिए बहुत वेदर भी अच्छा रहता है इधर का पर यही वेदर से मेरे को एलर्जी होता है बहुत दिन से दवाई खा रहा हूँ एलर्जी का देखो भाई साहब मेरे को जस्ट आया ही था मैं इधर देखो बुड्ढी आते ही काम लगा दिया भाई साहब चलो करके चलो ना भाई साहब नहीं आ रहा है वो तो भाई साहब क्या बताने इतना बड़ा वाहन में मेरे को गाड़ी दिखाने लगा है गड्डी तो इधर हम उसके अंदर घूम रहे हैं अभी इधर का नज़ारा चेक करो पीछे वाला पेंट ना बहुत ज़बरदस्त क्या है एक नंबर वाला देखो इधर बहुत प्यारा लग रहा है ना चेक करो ये और ये भी देखो यहाँ से और ये भी दूसरा एक है इधर का ये भी बहुत बढ़िया है गाड़ी अभी गाड़ी लेके जाएंगे आज गाड़ी खरीदने के लिए आया है हम लोग तो कैसा लग रहा है गाड़ी खरीदने के आ रहा है आज ये इससे ही बोल रहे नहीं ले रहे नहीं भाई सच में आप लोग को दिखाऊंगा थोड़ी देर में ये लो भाई साहब यही गाड़ी देखने के लिए आया था लॉर्ड ऑल्टो देखने के लिए आया था खरीदने के लिए आया था तो अभी टेस्टिंग कर रहे हैं थोड़ा वो बैटरी डाउन हुआ था ना बैटरी वाले को बुला के अभी टेस्ट कर रहे हैं उसके बाद देखेंगे क्या होता है क्या बदलेगा नहीं लेगा तो गाइस फाइनली एक गाड़ी देख रहे हैं हम ऑल्टो पर ले या ना ले कंफ्यूज में है हम ये हमारा तो ये तो कभी ना लो मत करो तो ये कभी बोलेगा नहीं है भाई मैं बोल रहा हूँ ना इसने नहीं लिया तो मैं लूंगा अभी क्या ले लूंगा बोल रहा हूँ अच्छा है ना गाड़ी कम से बोलो यार एक ऑल्टो है 2012 मॉडल का है 60,000 किलोमीटर चलाया हुआ है तो अच्छा खासा प्राइस में भी मिल रहा है ना ओके प्राइस में मिल रहा है सिर्फ आउटसाइड थोड़ा स्क्रैच वगैरह है वो तो काम हो जाता है चलो गाइस आपको बोलते हैं बाद में क्या होता है इस ब्लॉग में बोलेंगे एंड में नहीं तो नेक्स्ट ब्लॉग में आप लोग को पूरा गाड़ी में ब्लॉग मिलेगा नेक्स्ट ब्लॉग से नहीं तो होप 80% लेंगे गाड़ी चलो लो भाई लो हम लोग गाड़ी देख के पूरा गाड़ी का छानबीन करके निकल चुके हैं घर के लिए देखते हो बाद में लेंगे कि नहीं लेंगे अभी थोड़ा उसको डील बोला है मैडम कल तक बोलेगा घर को बोला है तो चलो जाते हैं अभी घर के लिए नहीं थोड़ा दूसरे काम के लिए काम को भी जाना है ना मेरा वो हेलमेट का वाइजर चेंज करना है अभी बाइक का थोड़ा नीचे का आवाज़ आ रहा था वो चेंज करना है ना तो भाई चलते हैं पीछे बैठा हूँ आज कभी पीछे भी बैठना चाहे ना पर आदत छूट गया है पीछे बैठने का ना पूरा दर्द होता है ये पूरा ये नी पेन ये सभी बैक पेन सभी हो जाता है पीछे बैठने से लो भाई साहब ये थोड़ा हेलमेट का वाइजर चेंज करना था ना तो एक बार इधर पूछेंगे उधर है कि नहीं हाय कैन आई गेट द वाइजर स्मोक वाइजर या I'll check हाँ तो भाई साहब इधर स्टोर में आया हूँ तो चेक करेंगे इधर है करके उसके बाद आप लोग भी दिखाता हूँ लो भाई साहब अभी हेलमेट का वाइजर भी लगा लिया ओपन हो रहा है तो देखो अभी लुक से ऐसा आ रहा है
बहुत प्यारा लगेगा ना अभी। हाँ ये कलर देखा था मैं भी। मैचिंग है, मैचिंग लाइट ब्लू डार्क ब्लू। लो भाई साहब शॉपिंग भी हो गया रे भाई। जब भी बाहर निकलता हूँ ना ऐसा सभी चीज़ खरीदने के लिए मन होता है, तो पैसा इसमें उड़ा देता हूँ मैं। ओ बहुत अच्छा लग रहा है, अच्छा दिख रहा है। जो ये हेलमेट का वाइजर रहता है ना ब्लैक वाला, वो नीचे करने से ना आँख पूरा डिसबैलेंस हो जाता है। आगे एक साइड पे नीचे दिखता है पूरा खुला वाला और एक ब्लैक दिखता है ना, तो मुझे उतना पसंद नहीं आता है, इसलिए मैं दूसरा ब्लैक वाला ख़रीदा हूँ। अभी बराबर से दिख रहा है, बहुत मज़ा आ रहा है देखने में भी, बहुत प्यारा लग रहा है भाई साहब। ये देखो GT मस्त लग रहा है ना। देखो देखो ये जो चला रहा है ना, ये तो मोटा है ना पर अच्छा लग रहा है। देखो GT, हम लोग इसमें GT में बैठा ना, GT इतना बड़ा लगेगा, जो बंदा बैठा है ना GT इतना छोटा लग रहा है। बच्चे का क्या होने से ऐसा लग रहा है उधर। लो भाई साहब, तुम्हारा ट्रिप है क्या? नहीं नहीं ये उसका है, हेलमेट का वाइजर है। नहीं वो नहीं, ब्लॉक नहीं करता। हाँ ब्लॉग करता हूँ। तो भाई साहब ये आज क्या ये मेरा इंजन वाइब्रेशन सॉल्व होगा या नहीं होगा, तो आप लोग को पता चलेगा। तो इधर चेक करते हैं एक बार वो निकाल के ना, क्योंकि बहुत ज़्यादा दिक्कत दे रहा है मुझे। तो मेरा हाथ से तो नहीं हुआ, तो फिर ये वाला करते। आज भैया जी खोल रहा है ना, तो ये इसको इग्नोर करना भाई साहब, ठीक है। ये क्योंकि मैं उधर से ये हेलमेट को कवर था ना, वो इधर ही रखा था। देखेंगे क्या होता है। ये लो भाई साहब, हाँ ये तो समघाट का आवाज़ था भाई साहब। समघाट निकाल दिया ना तो आवाज़ ही आना बंद हो गया। कोई भी आवाज़ नहीं आ रहा आप लोग। हाँ सही है। हाँ अभी सही, उसी का आवाज़ था शायद। हवा मारो आगे, हवा नहीं है। अब नहीं है क्या? अभी रिसेंटली डाला था। नहीं है, हवा नहीं है। एक मिनट बस उधर तक जाना है। साइड में ले लो टैंक। नहीं इधर ही है, पास में ही हो जाएगा। इधर साइड में इसको टांग दो, नहीं उधर टच हो जाएगा, नहीं तो सामने इसमें रख लो फिर चलेगा शायद। लो भाई साहब, आप लोग जो भी हंटर यूज़र हो और आप बाहर से आफ्टर मार्केट समघाट डाल रहे हो ना, उसके लिए ये वीडियो, ये क्लिप। तो भाई साहब बाहर से आप डालने से नतीजा ना ये होता है। मैं जो हाथ में कैरी कर रहा हूँ ना ये मैं डाला हूँ ना, उसका आवाज़ पूरा इंजन से ट्र करके आ रहा था। मेरे को लगा आफ्टर सर्विस ना इंजन से आवाज़ आ रहा है। भाई ये बिल्कुल भी नहीं है। लास्ट टाइम मैं वीडियो में बोला था, सॉरी गाइज, उसके लिए माफ़ कर देना भाई साहब, ठीक है। तो बिल्कुल भी इंजन का आवाज़ सही है। वो जो आफ्टर मार्केट में डाला था ना, तो उसका आवाज़ है ये। तो इसलिए अभी मेरे को ओरिजिनल डालना पड़ेगा बाद में।